इस पश्चिमी चंपारण के मीडिया और इस देश के मीडिया में आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि चिल्लाना तब पड़ता है जब आप लोग सुनते नहीं हो, और जोर से बोलना तब पड़ता है जब आपके कानों तक हमारी बात नहीं पहुंचती है। यार पहुंचाओ ना इस मिल की सच्चाई। ये मिल की अगर सच्चाई पहुंचाओगे, इसका मालिक साला जेल से नहीं निकलेगा, जो लोगों का पैसा जो है खा के हड़प के बैठा हुआ है। पूरे बिहार में सिर्फ और सिर्फ 1-2 चीनी मिल है जो समय पे पेमेंट देता है। क्यों नहीं देते हो यार समय पे पेमेंट? अरे यार, इस देश के हर एक राजनीतिक पार्टियों के पास किसान मोर्चा है, लेकिन किसानों के